33 psi पे मैंने हवा एक जगह से भरवाई है और उन्होंने क्या सेट की है 3 छते से 1 38। मतलब उनके सेंसर्स इतने गड़बड़ हैं कि भाई अगर इंसान ध्यान ना दे और गाड़ी में TPMS हाईलाइन नहीं हो तो पता ही ना चले कि क्या हवा सेट है। तो एक जगह मैं जानता हूँ जहाँ पे सेंसर्स उनके सही हैं और वो ठीक हवा भर देंगे। और फिर आपको एक पेक्यूलियर प्रॉब्लम बताता हूँ जो मेरी गाड़ी में। दिस इज़ व्हाट स्कैफोल्डिंग लुक्स लाइक। यहाँ पे अगर आप देखो तो एक अनइवन सा पैटर्न है, ऊपर नीचे। लाइक दिस पार्ट इज़ डाउन, देन इधर ऊपर है, फिर नीचे है, फिर ऊपर। इट इज़ ऑन ओनली ऑन द आउटर साइड। तो इस वाले टायर में बहुत ही ज़्यादा बुरी तरीके से कपिंग हो चुकी है। यू कैन सी यहाँ से ऑलरेडी ट्रेड थोड़ा दबा हुआ है, ऊपर नीचे। और इसकी वजह से गाड़ी में आ रही है बहुत ज़्यादा आवाज़। तो व्यूअर्स, मेरी गाड़ी में प्रॉब्लम आई है कपिंग या आप उसे बोल सकते हो स्कैल्पिंग की। तो पहले मैं आपको बताता हूँ कि स्कैल्पिंग या कपिंग होता क्या है। तो क्या होता है कि वन ऑफ द टायर्स या मे बी 2 टायर्स आपके थोड़े अनइवन वेयर होते हैं। वेयर का मतलब टायर का जो सरफेस है उसका जो इनर पार्ट है, मतलब जो इनर टो वाला पार्ट है, उसमें एक बहुत ही अनइवन सा वेयर हो गया है इन द फॉर्म ऑफ कप्स। तो उसमें ऑल्टरनेट सॉ टूथ पैटर्न जैसे कप्स हो गए हैं। अगर आपकी गाड़ी में ये हो गया तो मैं आपको बताता हूँ उससे परेशानी क्या होती है। इशू ये है कि आपकी गाड़ी में एक आवाज़ आनी शुरू हो जाएगी, वन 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 वन, मतलब एक वाइनिंग, एक हमिंग सी नॉइज़ डेवलप हो जाएगी। तो इस गाड़ी में ये आवाज़ डेवलप हुई है ओवर पास्ट 1 मंथ एंड अराउंड 2000 किलोमीटर्स। धीरे धीरे वो बढ़ती जाएगी टिल द पॉइंट कि आपको लगेगी भाई अब कुछ सच में गड़बड़ है, एंड देन यू गेट इट इंस्पेक्टेड। क्यों होता है, इसके 3 कारण हो सकते हैं। फर्स्ट इज मिसअलाइन टायर, सेकंड इज अनबैलेंस्ड टायर्स, थर्ड इज कि आपका कोई एक शॉकर टूटा हुआ है जिसकी वजह से वो सही से कंपेंसेट नहीं कर पा रहा है गाड़ी को गड्ढे में। तो आपके टायर ऑल्टरनेटिवली रोड से ऐसे टकरा रहे हैं जिसकी वजह से वो पैटर्न एच हो गया है आपके टायर में। अब ये प्रॉब्लम आती किन गाड़ियों में है, मैं ये भी बता दूं कि दिस इज अ वेरी स्पेशलाइज्ड प्रॉब्लम इन ऑल व्हील ड्राइव कार्स। ऑलमोस्ट 80% ये प्रॉब्लम अगर आएगी तो ऑल व्हील ड्राइव में ये टिग्वान है, कोडियक, Q3, जिसमें भी क्वाट्रो ऑल व्हील ड्राइव सिस्टम है, यू कैन हैव दिस प्रॉब्लम बिकॉज जो रियर कैम्बर है इस कार का दैट इज एडजस्टेबल। सो व्हाट हैज हैपेंड इन माय केस, इस पर्टिकुलर गाड़ी के केस में ये हुआ है कि फ्रंट टायर स्ट्रेट, जो रियर लेफ्ट वाला टायर था दैट वाज इन दिस एंगल। तो उसका जो इंटरनल पोर्शन जो मैंने आपको बताया वो बहुत ही अनइवन तरीके से वेयर हो गया, सॉ टूथ पैटर्न। अभी आपको पता नहीं आवाज़ आ रही होगी या नहीं, बट देर इज़ अ वन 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 नॉइज कम्स अराउंड 80-90। तो व्हाट इज़ द सोल्यूशन? सो द सोल्यूशन इज़ वेरी सिंपल। आपको चारों टायर निकाल लेने हैं, देन आइडेंटिफाई कि कौन से टायर्स में कपिंग है। उसके बाद उन्हें आपको क्रिस क्रॉस पैटर्न में रोटेट करना है, फ्रंट आगे वाले पीछे, इन अ क्रिस क्रॉस पैटर्न। थर्ड, very important, rotation is not enough, get your car properly aligned with the reputed tire shop। alignment perfect हो जाएगा तो क्या आवाज़ चली जाएगी? नहीं, आवाज़ देखो धीरे धीरे डेवलप हुई, 2000 किलोमीटर में वो बढ़ती चली गई, तो उसे जाने में भी 2-2,500 किलोमीटर लगेंगे। इट विल टेक अराउंड 2000-2500 किलोमीटर्स ताकि वो टायर प्रॉपरली इवनली वेयर आउट हो जाए। अभी मैं आपको दिखाऊंगा गाड़ी में कैसे वो कपिंग का पैटर्न है। तो उस इवन वेयर के लिए यू हैव टू बेयर दैट नॉइज फॉर whatever 2000 किलोमीटर्स। अब इस कैरेक्टरिस्टिक नॉइज का जो सोल्यूशन है, अगर आप टायर शॉप पे जाओगे दे में रिकमेंड दैट आप सबसे पहले टायर ही चेंज करा लो, ये वाला टायर सर आप चेंज करा लो। डोंट डू दैट। एटलीस्ट इन ऑल व्हील ड्राइव कार्स यू हैव अ वेरी स्मॉल टॉलरेंस कि आपको सेम ही टायर रखना है, एंड टायर का ट्रेड का जो डिफरेंस है अक्रॉस टायर्स दैट कैन ऑल्सो नॉट बी मोर देन 2 मिलीमीटर्स एटलीस्ट फॉर टिग्वान। तो यू हैव टू कीप दैट इन माइंड। अगर आप एक नया टायर डलवा दोगे तो आपका डिफरेंशियल कंफ्यूज हो जाएगा, अलग अलग स्पीड पे उसे रोटेट करना पड़ेगा। डोंट डू दैट। अमेरिका में क्या है, यू हैव शेविंग मशीन्स, तो वो नए टायर को भी आपके सारे टायर्स के अकॉर्डिंग शेव करके उसका ट्रेड मैच कर देते हैं। इंडिया में अवेलेबल नहीं है। इंडिया में आई वुड सजेस्ट सोल्यूशन इज़ कि अगर आपके टायर में काफ़ी सारी ट्रेड बाकी है, व्हाट यू डू इज़ रोटेट योर टायर्स, आप 2-2,500 किलोमीटर चलाओ, एंड विद टाइम वो आवाज़ धीरे धीरे कम हो जाएगी जैसे वो प्रॉपरली वेयर होना शुरू होगा टायर। सो दैट इज़ वन सोल्यूशन। द अदर सोल्यूशन इज़ इफ यू आर ऑलरेडी एट योर टायर्स
end of life cycle, what you can do is just get a new set of tires. But you have to get a set of 4. At least all wheel drive गाड़ी का ये प्रॉब्लम मैं आपको बता रहा हूँ, 4 आपको नए लगवाने पड़ेंगे. When you get your new tires, you will automatically get them aligned and balanced. As a preventive maintenance, if you have developed cupping, आप every 7,500 kilometers now you have to take care of those tires कि भाई वो cupping कहीं worse तो नहीं हुई, is it improving, is it on its path to improvement. And with cupping is कि once वो uneven wear हो गया तो it cannot be undone. तो क्योंकि भाई rubber cannot grow itself on the tire ना, कि वो जो गड्ढे हो गए उसमें वापस रबर तो आएगा नहीं. तो सोल्यूशन यही है कि वो वेयर उसका इवनली होना शुरू हो जाए. अभी पीछे लगा है तो आवाज़ कर रहा है, अगर यही टायर आगे लग गया तो व्हाट यू विल फील इज योर स्टीयरिंग विल स्टार्ट वाइब्रेटिंग अ लिटिल बिट. तो कपिंग डायग्नोसिस इज साउंड एंड योर स्टीयरिंग वाइब्रेशन. थर्ड इज कि आप अपने टायर को थोड़ा पानी मार के साफ करो एंड देन यू जस्ट वेव योर हैंड ओवर द सर्फेस ऑफ द टायर. आपको हाथ से ही फील हो जाएगा कि उसमें अनइवन ग्रूव्स बन गए हैं. So this was pretty much it for this video. I hope you enjoyed this little bit of information. अभी आप देखो, अगर आपको आवाज़ आ रही हो, एक हल्की सी गाड़ी में पीछे आवाज़ आ रही है. पता नहीं, ये माइक तो मेरे मुंह के पास है तो कैच नहीं कर पाएगा. बट इफ़ यू गेट योर टायर्स कप्ड, these are the things you have to do. अगर आपको कभी होता है तो you do these things and let me know अगर आपकी गाड़ी में कभी ये कपिंग हुई है. मैंने बोला है कि this is most of the times a problem of all wheel drive cars. Thank you for watching and I'll see you in the next one. Bye bye.